वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. अप टू द लास्ट लेक्चर वी हैव सीन द नीड ऑफ डेटा वेयर हाउसिंग. देर आर 3-4 नीड्स ऑफ डेटा वेयर हाउसिंग सच एज द इंश्योर कंसिस्टेंसी ड्यू टू द डेटा वेयर हाउसिंग टेक्नोलॉजी. एनी बिजनेसमैन ऑर्गेनाइजेशन फर्म इंश्योर द कंसिस्टेंसी ऑफ डेटा. दे कैन एनालाइज, दे कैन टेक द डिसीजन फ्रॉम द डेटा वेयर हाउसेज, देन इम्प्रूव द बॉटम लाइन. अप फ्रॉम द हिस्ट्री फ्रॉम द पास्ट ऑफ द कंपनीज डेटा वेयर हाउसेज, the decision makers can take the decision for the future, then make better business decision. Definitely through the data warehouses, decision makers, rather board of directors, rather the management of the any organization can make the better decision for the business. Now the advantages of the data warehousing. Definitely the data warehouse is one of the powerful package, is one of the powerful term for any business organization in the world. Some advantages is there, such as the enhanced business intelligence. Definitely from the data warehouse, any business can take any decision, any future decisions, can know the condition of the business, rather know the in the past what was the business is was going on, and in the future how will the business will smoothly run. So all these decision, enhanced business intelligence, this decision can make any business makers. That's why the data warehousing having the power that is enhanced the business intelligence. Then increase the query and system performance. Definitely due to the data warehousing having the large number of data, we can take as per our requirement the data for the study. Means what? Means it increase the query and the operations over the data through the data warehouses. Then high return on investment. Data warehouses also allow the high returns on investment. The use of data warehousing also enables your business to generate the higher amount of revenue due to the cost saving. Now that the practice of the data warehousing has been around for a while, we can safely say that the analytic project have a significant impact on a business finances. In fact, a study of by the International Data Corporation found that such implementations have generated in a median 5 years return on the investment of 112% with a mean of payback of 1.6 years. What it means? It means the data warehouses provide the facility to know the past and the futures, to take the ideas of the company. Then competitive advantages. Definitely through the data warehouses, the huge returns of the investment for those companies that have successfully implemented the data warehouses is the evidence of the enormous competitive advantages. Data warehouses say जो भी कंपनी बहुत सक्सेस है तो वो उसका डेटा वेयर हाउसेस ही बताएगा कि ये क्यों सक्सेस है. कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस, मोर कॉस्ट इफेक्टिव डिसीजन मेकर्स. डेफिनेटली डेटा वेयर हाउसेस से बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं. इंक्रीज द प्रोडक्टिविटी, कॉरपोरेशन की प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं. इंश्योर द डेटा क्वालिटी एंड कंसिस्टेंसी. डेफिनेटली थ्रू द डेटा वेयर हाउसेस definitely the data quality and consistency increased. Save time and money. Definitely it holds the large data amount, that's why it save and time and money. And last but not the least, better enterprise intelligence. Definitely किसी भी enterprises के लिए जो data warehouse होता है वो बहुत बड़ा intelligence होता है, decision makers होता है जिससे हम decision लेते हैं और corporation को organization को आगे ले जा सकते हैं. नाउ द डेटा माइनिंग. अब हमने देखा था कि डेटा वेयर हाउसिंग इज द प्रोसेस वेयर द डेटा स्टोरेज कलेक्टेड प्रोसेस. नाउ व्हाट इज द डेटा माइनिंग. डेटा माइनिंग इज अ प्रोसेस यूज टू एक्सट्रैक्ट द यूजेबल डेटा फ्रॉम अ लार्जर सेट ऑफ एनी रॉ डेटा. डेटा माइनिंग क्या है? यूज टू एक्सट्रैक्ट, ये ऐसी प्रोसेस है जिससे हम यूज टू एक्सट्रैक्ट द यूजेबल डेटा फ्रॉम अ लार्जर सेट ऑफ एनी रॉ डेटा.
बहुत सारा जो रॉ डेटा होता है उससे हम जो हमें यूज़फुल डेटा लगता है उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं, उसको हम बोलेंगे डेटा माइनिंग। जैसे कि माइनिंग से हम क्या करते हैं, हीरा निकालते हैं, तो उसमें बहुत कोयला होता है या फिर बहुत सारे जो दूसरे भी खनिज होते हैं या फिर दूसरा भी मटेरियल होता है, लेकिन उसमें से क्या करते हैं हम, उसमें से सिर्फ हम हीरा निकालते हैं। तो सेम कंसेप्ट ऑफ द डेटा माइनिंग वेयर वी प्रोसेस्ड यूज टू एक्सट्रैक्ट यूजेबल डेटा फ्रॉम अ लार्जर सेट ऑफ एनी रॉ डेटा। बहुत सारा जो रॉ डेटा है उसमें से हम क्या करते हैं, यूजेबल डेटा को हम निकालते हैं, उसको बोलते हैं डेटा माइनिंग। इट इम्प्लीज एनालाइजिंग डेटा पैटर्न्स इन लार्ज बैचेस ऑफ डेटा यूजिंग वन और मोर सॉफ्टवेयर्स। इट इम्प्लीज एनालाइजिंग डेटा पैटर्न्स इन लार्ज बैचेस ऑफ डेटा यूजिंग वन और मोर सॉफ्टवेयर्स। एक या फिर उससे ज़्यादा सॉफ्टवेयर से हम क्या करते हैं, बहुत सारा डेटा एनालाइज करते हैं, और डेटा एनालाइज करके रॉ डेटा में से बहुत जो इम्पोर्टेंट डेटा है या फिर जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो डिसीजन मेकर डेटा है या फिर पावरफुल डेटा है, उसको हम क्या करते हैं, उसको हम स्टोर करते हैं, उसको निकाल लेते हैं। डेटा माइनिंग हैज़ एप्लीकेशंस इन मल्टीपल फील्ड्स लाइक साइंस एंड रिसर्च। एंड एप्लीकेशन ऑफ डेटा माइनिंग बिजनेस कैन लर्न मोर अबाउट देयर कस्टमर्स एंड डेवलपमेंट। इट इज़ मोर इफेक्टिव स्ट्रैटेजीज रिलेटेड टू द वेरियस बिजनेस फंक्शंस एंड इट टर्न लेवरेज रिसोर्सेज इन अ मोर ऑप्शनल एंड इनसाइटफुल मैनर। डेटा माइनिंग बड़े बड़े बिजनेस के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिससे हम डेटा को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, जो हमें बहुत ही हेल्पफुल होता है, किसी भी बिजनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। दिस हेल्प बिजनेस टू क्लोजर टू देयर ऑब्जेक्टिव एंड मेक बेटर डिसीजंस। जो डेटा माइनिंग से हम डेटा लेते हैं वो किसी भी बिजनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मीनिंगफुल होता है, जिससे हम कोई भी डिसीजन बना सकते हैं या फिर इफेक्टिव डेटा कलेक्शन कर सकते हैं। दैट इज़ द डेटा माइनिंग। डेटा माइनिंग के कुछ डेफिनेशंस है, जैसे कि डेटा माइनिंग इज़ अ प्रोसेस यूज बाय कंपनीज टू टर्न रॉ डेटा इन टू द यूजफुल इंफॉर्मेशन। डेटा माइनिंग क्या है, ऐसी प्रोसेस है जिसमें रॉ डेटा मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट किया जाता है फिर या फिर उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। डेटा माइनिंग इज़ द प्रोसेस ऑफ सॉर्टिंग थ्रू लार्ज डेटा सेट्स टू आइडेंटिफाई पैटर्न्स एंड एस्टेब्लिश द रिलेशनशिप टू सॉल्व प्रॉब्लम्स थ्रू द डेटा एनालिसिस। डेटा माइनिंग टूल्स अलाउ द एंटरप्राइज टू प्रिडिक्ट द फ्यूचर ट्रेंड्स। डेटा वेयरहाउस की जैसे ही डेटा माइनिंग में भी बहुत सारा डेटा होता है या फिर लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा होता है, जो किसी भी बिजनेस के लिए कोई भी डिसीजन लेने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। द प्रोसेस ऑफ कलेक्टिंग सर्चिंग थ्रू एंड एनालाइजिंग अ लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा इन अ डेटाबेस एज टू डिस्कवर द पैटर्न्स और रिलेशनशिप इज ऑल्सो कॉल्ड द डेटा माइनिंग। डेटा माइनिंग क्या है, द प्रोसेस ऑफ कलेक्टिंग सर्चिंग थ्रू एंड एनालाइजिंग अ लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा इन अ डेटाबेस एज टू डिस्कवर द पैटर्न्स और रिलेशनशिप, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड द डेटा माइनिंग। एग्जाम्पल्स ऑफ डेटा माइनिंग क्या है, बास्केट एनालिसिस, सेल्स फोरकास्टिंग, डेटाबेस मार्केटिंग, मर्चेंटाइज प्लानिंग, ये सब जो एग्जाम्पल्स है ये क्या बताते हैं, ये डेटा माइनिंग के ऐसे एग्जाम्पल्स है जिससे हम हमारा जो बिजनेस का जो डिसीजन है वो परफेक्ट कर सकते हैं या फिर उससे हम बिजनेस की जो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है उसको ले सकते हैं। यह है डेटा माइनिंग। डेटा माइनिंग का मतलब ये है कि बहुत सारा जो रॉ डेटा है उसमें से जो इम्पोर्टेंट डेटा है वही लेना है और उससे डिसीजन बनाना है किसी भी बिजनेस के लिए। इसलिए उसके एग्जाम्पल में दिया है कि बास्केट एनालिसिस, बहुत सारा जो डेटा है उसमें से हम ऐसा डेटा लेंगे जिसका हम एनालिसिस करके मार्केट का हम हाल देख सकते हैं या फिर पढ़ सकते हैं। सेल्स फोरकास्टिंग, देन डेटाबेस मार्केटिंग, मर्चेंटाइज प्लानिंग, कार्ड मार्केटिंग, डिटेल रिकॉर्ड एनालिसिस, कस्टमर लॉयल्टी, मार्केट सेगमेंटेशन, प्रोडक्ट प्रोडक्शन और वारंटीज, ये सभी जो है डेटा माइनिंग के एग्जांपल्स है। इसके द्वारा हम बिजनेस के लिए बहुत बड़ा डिसीजन मेकर्स डेटा ले सकते हैं जो बहुत ही हेल्पफुल होता है। की फीचर्स क्या है डेटा माइनिंग के, की फीचर्स है
कि ऑटोमेटिक पैटर्न्स प्रिडिक्शन बेस्ड ऑन ट्रेंड्स, जो भी ट्रेंड्स चलते हैं या फिर ट्रेंड चल रहा है, हम वो अगर डेटा लेते हैं डेटा माइनिंग में, तो उससे हम ऐसा प्रिडिक्शन का पैटर्न बना सकते हैं जिससे हमारा बिजनेस आगे जाएगा। देन प्रिडिक्शन बेस्ड ऑन लाइकली कस्टमर, जो कस्टमर्स हैं उनको हम अट्रैक्ट कर सकते हैं, क्योंकि उनके हिसाब से हम डिसीजन ले सकते हैं अकॉर्डिंग टू द डेटा माइनिंग। फोकस ऑन लार्ज डेटा सेट्स एंड डेटा बेस फॉर एनालिसिस, बहुत बड़े पैमाने पर डेटा बेस और डेटा सेट्स को हम एनालिसिस कर सकते हैं डेटा माइनिंग में। और लास्ट है जो क्लस्टरिंग बेस्ड ऑन द फाइंडिंग एंड विजुअली डॉक्यूमेंटेड ग्राफ्स एंड फैक्ट्स नॉन प्रोविजनली नोन। डेटा माइनिंग से हम क्या कर सकते हैं, तो ऐसे बहुत सारे फैक्ट्स जो है या फिर डॉक्यूमेंट्स है उसको हम फाइंड करके क्लस्टर करके उससे फिर हम स्टडी कर सकते हैं, उस पर स्टडी कर सकते हैं। एडवांटेजेस क्या है डेटा माइनिंग के, जो एडवांटेजेस है और फिर एप्लीकेशंस है वो हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक यू सो मच।